अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ब्लडी के गेमिंग हेडसेट की। इसका जो मॉडल नंबर है G650S है और ये ब्लैक कलर में आता है। ठीक है दोस्तों, इसके जो प्राइस है वो है 3600 है और इसके आज हम अनबॉक्सिंग भी करेंगे, साथ साथ इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, वायर क्वालिटी है और साउंड क्वालिटी और बेस को भी चेक करेंगे इसी वीडियो में। तो एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर तो ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है मोहम्मद रज़ा और आपका वेलकम हो गया टेक बॉस टीवी में। ओके दोस्तों, तो बॉक्स के फ्रंट पे मिल जाता है सबसे पहले डिज़ाइन हेडफोन का। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह का डिज़ाइन है, टैंक वगैरह बना हुआ है और यहाँ पर लोगो भी दिया हुआ है ब्लडी का और यहाँ पर माइक साथ अटैचमेंट है और यहाँ पर जो है ब्लडी का लोगो मिल जाता है, यहाँ पर मॉडल नंबर मिल जाता है और यहाँ पर गेमिंग हेडसेट स्टीरियो साउंड का बताया हुआ है। इस साइड पे यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर QR कोड है और इस साइड पे जो ट्रांसपेरेंट दिया हुआ है पोर्शन। ठीक है, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जो हेडफोन का जो डिज़ाइन है, यहाँ पर टैंक जो बना हुआ है, ठीक है, जो इस तरह यहाँ पर दिख रहा था वो इस तरह दिखेगा। यहाँ पर लाइट वगैरह पीछे से ऑन हो जाएगी तो यहाँ पर रेड कलर का दिखेगा। तो इस तरह का डिज़ाइन है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर बताया हुआ है कि स्पीकर यूनिट है 40 mm का और केबल लेंथ बताई हुई है 200 मीटर है, 200 सेंटीमीटर है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर बताया हुआ वन साइड केबल है और बिल्ट इन माइक है और एडजस्टेबल वो जो हेड बैंड है वो है। ठीक हो गया दोस्तों, और यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है दोस्तों कि कुछ इंस्ट्रक्शंस वगैरह बताई हुई कि ड्यूअल स्पोर्ट मेटल हेड बैंड है और जो कि ये चीज़ है। ठीक है, लार्ज प्रोटीन लेदर एयर पैड है और ओमनी डायरेक्शनल माइक्रोफोन है, एडजस्टेबल वॉल्यूम कंट्रोल है, इसी की बैक साइड पर होगा आई थिंक, और इसको खोल के फिर देखेंगे। ठीक है, लेदर पैडेड हेड बैंड है। ठीक हो गया दोस्तों, और कुछ यहाँ पर चीज़ें दी हुई हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है वो बताया हुआ है, हेडसेट का जो परफॉर्मेंस है वो बताई हुई है, माइक्रोफोन की जो परफॉर्मेंस का बताया हुआ है और केबल का 2.0 mm ड्यूरेबल केबल USB प्लग है। तो इसको अनबॉक्स करके मैं आपको दिखाता हूँ। ओके दोस्तों, सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ केबल की। ठीक है, जो केबल मिल रही है वो तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी है, मतलब कि ठीक है, जल्दी ख़राब होने वाली केबल नहीं है, काफ़ी अरसे तक चलेगी। ठीक है, और इसका जो जॉइंट है वो भी काफ़ी अच्छा दिया हुआ है, काफ़ी सॉलिड बनाया हुआ है और ये जल्दी टूटने वाला नहीं है डिज़ाइन। ठीक है, जो इसका जो USB के जो डिज़ाइन दिया हुआ है ना वो काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। और बात कर लीजिए इसके हेडफोन के डिज़ाइन की। ठीक है दोस्तों, तो इस टाइप से डिज़ाइन है, तो ये आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर माइक दिया हुआ है, ठीक है, एडजस्टेबल माइक है। तो ओके, तो यहाँ पर जो ये बैक है ना, यहाँ पर जाली जो लगी हुई नट, वहाँ पर लाइट्स ऑन हो जाएंगी। ठीक है, वो मैं अभी आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो मैं आपको इधर बता देता हूँ, यहाँ पर सिर्फ वॉल्यूम है, एडजस्टेबल वॉल्यूम है अप डाउन करने का। ठीक है, व्हील दिया हुआ है और इस साइड पे लेदर जो पैड दिए हुए हैं वो ये हैं। ठीक है, और जो एयर कप साइज़ है वो मैं पहन के आपको दिखाऊंगा कि इसका जो हमारे जो एयर है वो इसके अंदर फिट आ जाते हैं कि नहीं, या फिर पेन करेंगे या फिर जो भी हुआ तो वो मैं जब टेस्ट करूँगा साउंड इसकी क्वालिटी उस टाइम मैं आपको बता दूँगा। ठीक है, तो मुझे तो यहाँ पर काफ़ी सॉफ्ट सा लग रहा है, काफ़ी मतलब कि अच्छी चीज़ लगाई हुई है। ठीक है, नो डाउट के गंदी चीज़ नहीं लगाई हुई है, काफ़ी अच्छी और सॉफ्ट सी लगाई हुई चीज़ है। लेदर पैड दिया हुआ है इन्होंने, यहाँ पर जो इस साइड पे दिया हुआ है ये भी मुझे लग रहा है कि कंफर्टेबल है काफ़ी हेडबैंड। ठीक है दोस्तों, तो ये भी लेदर का इन्होंने बना के दिया हुआ है इसमें, तो ये आप लोग देख सकते हैं। और जो ऊपर ब्लडी का नेम मिल जाता है हेडबैंड के। ओके दोस्तों, तो मैं इसको आप ऑन करके दिखाता हूँ। ठीक है, मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ अपने PC के साथ और फिर मैं आपको चेक करवाता हूँ।
ओके दोस्तों, तो यहाँ पर कुछ इस तरह का डिज़ाइन मिलता है जब लाइट्स ऑन हो जाती हैं, ठीक है। तो बैक पे रेड कलर की लाइट दी हुई है, ठीक है, नेट आ जाता है और फिर यहाँ पर डिज़ाइन मिल जाता है टैंक का। तो ये आप लोग देख सकते हैं, इस साइड पे भी यहाँ पर सेम है और इस वाली साइड पे भी इस तरह का डिज़ाइन मिल जाता है लाइट का। तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। मुझे तो काफ़ी सूटेबल लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों इसको हम टेस्ट करते हैं, ठीक है। इसकी जो साउंड क्वालिटी है उसको टेस्ट करते हैं। तो चलिए फिर चलते हैं साउंड क्वालिटी की तरफ, ठीक है दोस्तों। ओके दोस्तों, तो इसको मैंने कनेक्ट कर लिया अपने पीसी के साथ और अगर इसको पहनते हैं तो इस टाइप से नज़र आता है। तो ये आप लोग देख सकते हैं और यहाँ पर लाइट वगैरह ऑन हो जाती है तो यहाँ पर कुछ इस टाइप से नज़र आएगा। यहाँ पर माइक वगैरह लगा हुआ है। और इसकी बात कर ली जाए एयरपैड्स की, तो एयरपैड्स मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगे हैं। जो हमारा एयर साइज़ है वो फिट आ गया, ठीक है। कान वगैरह कंफर्टेबल है, हेड बैंड भी कंफर्टेबल है। तो चलिए फिर मैं इसका जो साउंड है उसका टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं साउंड को प्ले करता हूँ। ओके दोस्तों, तो इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही सॉफ्ट है, ठीक है, कानों में लगने वाली नहीं है। तो इसकी जो बेस क्वालिटी है वो नॉर्मल मिल रही है, ठीक है दोस्तों। ना काफ़ी ज़्यादा है ना काफ़ी कम है, लेकिन ये है कि मिल रही है बेस क्वालिटी। और मुझे तो काफ़ी सॉफ्ट सा लगा है और अच्छा भी लगा है, ठीक है। ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ये कि अच्छा है और नॉर्मल यूज़ करने के लिए काफ़ी अच्छा है ये। तो चलते हैं माइक टेस्ट की तरफ, ठीक है। मैं माइक टेस्ट करके आपको बताता हूँ कि इसकी जो माइक की क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है, ठीक है दोस्तों। ओके दोस्तों, जो अभी मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वो इसी हेडफोन के माइक के साथ रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये जो भी क्लिप बना रहा हूँ इसी माइक के साथ वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो आप लोग इसके हेडफोन के माइक की क्वालिटी देख सकते हैं कि कैसी मिल रही है और आप सुन सकते हैं कि जो भी अभी रिकॉर्डिंग है और जो भी अभी मैं बोल रहा हूँ वो इसी माइक के साथ रिकॉर्ड हो रहा है। तो आप लोग इस हेडफोन के माइक की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं कि कैसी मिल रही है इसकी क्वालिटी माइक की। ओके दोस्तों, आपको कैसा लगा ये हेडफोन? अगर आपको ये हेडफोन अच्छा लगा और आप बाय करना चाहते हैं, परचेज करना चाहते हैं, तो कॉन्टैक्ट नंबर जो है आपके स्क्रीन के सामने पहले से ही आ रहा होगा। आप इसको कॉन्टैक्ट करके इसको बाय कर सकते हैं। अगर तो ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना तो मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।